हेलो जी, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? बोलें। ठीक होंगे, अपने घरों में खुश भी होंगे। दरअसल एक्चुअली आज मैं इसलिए इस व्लॉग में स्टार्टिंग में आ रहा हूँ इंट्रो करने के लिए कि ये बच्चे जो है ना, ये सेंटर वाला ब्लॉगर, इसकी ना आवाज़ नहीं निकलती व्लॉग में। यस गाइस, क्योंकि कहना सुन रहे हैं मेरी आवाज और मतलब तुम बोलो हेलो हेलो, कसम खा के बात और ये नहीं मुबारक भी निकल दिया। हेलो गाइस। तो आप सबसे एक रिक्वेस्ट है, हमारे चैनल को आप सब्सक्राइब करके देखा करें और प्लीज़ लाइक एंड कमेंट कर दिया करें। आपका तो कुछ नहीं जाएगा, शायद इसमें हमारा भी बेनिफिट होगा। और ये आपको बच्चा दिखा रहा हूँ, बदतमीजी नहायत कर रहे हैं इधर। मेरा है कल तो मैंने कितनी ज़्यादा खेली थी, पर आज जो मेरी एक्टिविटी बनी है, अब देख के हैरान हो जाइए। ये दिखा है, सोचो पहले हमने लिया प्याज था ना, प्याज उसको काटा, लगा दिया। अभी जो आपको नजर आ रहा है पत्ते लिए कहीं से, फिर इसको चिपकाया, स्पिन किया और फिर हमने लगा दिया। गाइस हमने लिया प्याज, फिर इसके ऊपर कलर किया, चप किया, फिर सब पे लिया चप। फिर हमने पत्ता छोटा सा आपने जैसे सारा कलर लगाया, टक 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 सब किया और ये नया रेडी किया। और मैं बस आपको दिखा रही हूँ क्या क्या चल गया। एक बात ना आपको सीक्रेट ये जो हमारे कलर मिक्स किया मैंने, ये वाला कलर और ये वाला कलर मिक्स किया ना, ग्रीन कलर। चलो A few moments later. अभी हम सब एक चैलेंज करने वाले हैं जिसका नाम क्या है? गैस द स्नेकर्स। ये हमारे सामने पड़े हुए हैं सामान सारा, लेज वगैरह। हम ना पापा पे नकल करेंगे, इसको ना प्लेट में डालेंगे और हम लोग अंदर चले जाएंगे। हम लोग ना यहाँ पर आएंगे ब्लैक बोर्ड करके, बाबा ना एक से पूछेंगे ये कौन सा मुँह में डाल के कहेंगे, हमने तो आना है कि कौन सा है। और जिसने ज़्यादा किया, मतलब पॉइंट ज़्यादा ले लिए, वो इस गेम का विनर। और इनाम को क्योंकि आज भी मौजूद है और जमीना बाद में फिर वापस ना करें। मैं बड़े हैं सबसे पहले नहीं फिर ना शुरू करो। अब चलो समझ नहीं मोहैया, चले जाते हैं ना फिर। चलो जी। कोई बात नहीं, तुम लोगों ने उसके मोड़ में वहां पे चेंज करते हैं, कोई मसला हाँ आ रहा नजर से नहीं आ रहा। इधर आओ। ये कौन सी उंगली है? इधर आओ, ऊपर से बंद ये है मुझे देखा? चलो भाई। चलो स्टार्ट करो। ये लो जी, इसको हम खिलाने लगे। बन गया है, ये खोलो। कौन सा है ये? ये है, इन्होंने खुद नहीं है, मुझे खुद नहीं पता। एक रेड वाला पापड़ था वो। नहीं स्नेकर्स नहीं, चिटोस नहीं चिटोस। हार गया तुम। नेक्स्ट दो, नेक्स्ट। लेस खिलाता हूँ मैं। ये वो है, एक पर्पल कलर के पापड़। पहले पर्पल वाले थे। पहले पर्पल वाले थे। अच्छा, ये रेड वाले हैं। हाँ जी। जंगल बॉक्स नहीं, थप्पड़ पड़ेगा। नहीं नहीं। हाँ जी। जल्दी बताओ जल्दी। ये ग्रीन वाली लेस। नहीं, हार गया। कुरकुरे, रेड वाली कुरकुरे थे। कुरकुरे। कुरकुरे भी नहीं है। ये भी एक बार तो तुम लोगों को पता ही नहीं किया, तो फिर तुम लोगों ने क्यों शुरू किया? पागल नहीं है। खोलो मुंह। चिटोस। हाँ जी। हाँ जी, ये सही बोला इसने। गुस्सा गुस्सा तेरा से। थ्री डी स्नेकर्स। हाँ जी, यही है। पापड़ है ये, देख। आवाज नहीं आ रही। चक मार पापड़ है।
मेरे को चाहिए कुछ और है। चक मारना। जो मैंने उंगली पे चक मारा है ना, मुझे ना कुछ और लगा कि ये सख्त सख्त है, नरम नरम भी है। लेस सख्त वाले भी है ना इसमें, कुरकुरे जैसे। नहीं, यहाँ पे एक सख्त चीज भी नहीं थी। बड़ी बारी हो गई, अभी हम लोग है यार अगले नेक्स्ट शिकार को लेके जा रहे हैं। पता नहीं क्या हाँ यार साइन भाई को हाथ पकड़ाओ, चलो ओए आगे जाओ आगे। लेकर आओ जरा वो। नेक्स्ट चैलेंज स्टार्ट। ओए स्टार्ट करो। जी हम है आपको एक लाने लगे। मुंह खोलो अपना, को पता लग गया ये क्या है। बेबी नहीं ग्रीन कलर हाँ जी, विनर विनर। ये अब ये क्या नाम है इसका? नाम दिखाएं जरा, क्या है इसका? अच्छा खाओ जल्दी। ये भी स्लो ही है। मुंह साफ करने का। चुप चुप कुरकुरा नहीं वो बाटे वाला है। नहीं फिर से खिलाना नहीं, अब एक दफा ही होता है। अब ये खिलाने लगे। गाइस अजान स्टार्ट हो गया, अब बाद में कंटिन्यू करते बाद हैं। में मिलते हैं। कुरकुरे ओके ठीक। आ करना। ओ साथ अकेला आ कर मेरा हाथ पागल। पकड़ा दो। ये लो यार, ये क्या कर रही है? ये रहा। ये तो मैंने बड़ी रखी थी ना, वो पूरी मुंह में जानी थी। क्या है ये बताओ जल्दी जल्दी। चलो अगला बंदा है। एक और खिलाओ इसको। आ करो। पेपर वाला है। हैं? पेपर वाला। हाँ, नहीं है। चलो था बढ़िया वे। अच्छा जी, मुँह को कौन सा खिलाएं? ये वाला। चलो आ करना। उसकी फेवरेट है ये जो तुमने खिलाई है। क्या था? कच्ची साहब वो पिंक वाला पापड़। हाँ जी, गैस कर लिया उसने, देखा। बड़ा गंदा लगा। पापड़ भी तो गंदे हैं। पत्थर था ना ये। मुझे बड़ी अब ये बड़ा गंदा होता है। क्या होता है? क्या है क्या? कुरकुरे हैं। तुम्हें नहीं पसंद? आ करो। हाँ। लेस। यस। अब आ करो। क्या? ये? क्या है? नहीं ये नहीं है। चेक करो तो डिटेल गए। हाँ यही है। डिटेल गए हैं वो इसमें। चलो भैया अगला बंदा आएगा। जुबान क्यों निकाल रही हो? देसी। क्या? देसी। देसी नाम भी नहीं आता। ये खाओ। टिटोस। उसको हर चीज का पता। ये क्या? कौन से बुबड़े? क्या है? क्या है? डिहाइड्रेशन की वजह से क्या हुआ? मुझे खा दिया। अभी तो खाई भी नहीं तुमने। उसका वो मुंह देखो उसका था। वो तुमने क्यों दिया उसको? कसो पीछे से जितना भी तू बेचारी नु है, पीछे से गिरा लगाओ, उसके मुंह में चीनी डाल दो। अब पानी दे दे यार। पानी दे दो उसे। कुत्ता लोग। उसके देखो पट्टी नहीं सही। ये लो जी। कुत्ते लोग बगा रहे हैं।
समझ रहे हो? कुरकुरे तोतले हैं। चलो जी ये खाओ, सही तरह तो खा। कौन सा फ्लेवर है? कौन सी यार? येलो। कौन सा था? यार चिकन बर्म ने जो खाए हैं, ये मिल गया जी, ये लो, ये मैडम आग लो, ये वाला नहीं तुमने खाया। पापड़ है, खुशबू आ गई ओ थी भाई मुझसे। पापड़ है, वो पहले की है, मुझे खुश उसके हाथों पे लगी हुई है मेरे मिर्चें, हाथों पे लगी उससे ये है, खुशबू है, कुछ नहीं है। ये देख पापड़ खा जा। यार मुझे खिलाई ना वो। पापड़ है यार, डेढ़ पापड़ यार कुछ ठंडा ठंडा है। डेढ़ गुड़ा करो खाओ। ये देखो पापड़ है सीधा खाली। कुछ हो नहीं रहा फजूल में। हो गया। क्या हो रहा है कुछ? पानी दो उसे, पानी दो उसे। थोड़ा सा और दो। आया आया पानी आया, पानी दो उसे। वो कुछ हो गया। ये क्या हुआ? चलो उतार दो क्या उसको। हुआ? ये देखो जी गाइस, ये देखें आफ्टर चैलेंज ये लोग अभी कैसे टूट पड़े हैं। सब तो गाइस कैसा लगा आपको हमारा आज का व्लॉग, और इजाज़त है, इसको प्लीज़ लाइक सब्सक्राइब एंड कमेंट करते जाइएगा, और कीप सपोर्टिंग माय चैनल। ओके, फिर इंशाल्लाह कल के व्लॉग में आपको मिलते हैं, और कल तक के लिए अल्लाह हाफिज़।